तो हेलो गाइस, क्या आप भी हर दिन कुछ नया सीखना चाहते हो? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप मेरे चैनल को कर दो सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर दो ऑन। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। पता है क्यों? क्योंकि आज मैं बनाने वाला हूँ घर पे कार्डबोर्ड से एक मिनी फैन, जो कि मात्र 30 रुपए में। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं बनाना।
देखिए दोस्तों, हमारा ब्यूटीफुल मिनी टेबल फैन बन के तैयार हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नए प्रोजेक्ट के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करना। मिलते हैं अगले